हाय फ्रेंड्स, मैं आपका वैद्युत जायसवाल। राधे राधे सभी को। ये मैं आपको जो टू व्हीलर या फोर व्हीलर जहाँ पे अपने को हॉर्न यूज़ करना पड़ता है, हॉर्न में अगर अपन अलग से जो रीले लगाते हो बाहर से परचेस करते हैं, वो आपको काफ़ी महंगा गिरता है। 300-400 रुपये का एक रीले मिल जाता है। तो अगर आपको थोड़ा सा बना के अगर रीले यूज़ करके डालना है, अगर आपको थोड़ा सा नॉलेज रखते हो, तो ये मैंने ये कार की सेंट्रल लॉकिंग की किट है। ये आपको बाहर स्क्रैप में कहीं पे भी जहाँ कार वो कटती है या कार वो जहाँ पे स्क्रैप करते हैं वहाँ पे आपको कम से कम रेट में मिल जाएगा। ये आपको फ्रेंड कहीं से भी मिल जाएगा, मतलब कोई भी स्क्रैप की दुकान से या फिर जहाँ गाड़ी वाड़ी के। तो इसमें 3 रीले हैं, एक छोटा सामने है और बाकी 2 पीछे में, 2 बड़े उसके बाजू में। देखिए इसके ये पॉइंट्स है, तो अपने को इसमें किट में से इसको निकालना पड़ेगा। तो इसके लिए अपने को क्या लगेगा, ये आपका आयरन हो गया है, शोल्डर आयरन। मैं इसे स्टार्ट कर लेता हूँ पहले। और ये जैसे गर्म हो जाएगा वैसे फिर इसको अपन ये पेस्ट हो गया और ये कथिल हो गया, मतलब जिंक। ठीक है, इससे अपन ये इसको सेटिंग कर दो। ये वैसे 450 पे रखा जाता है इसका। 450 पे जल्दी हो जाता है गर्म, नहीं क्या ज़्यादा गर्म होता है। 450 पे भी रखेंगे तो चल जाएगा। ठीक है, ये अपने को ऐसा है, ये इसमें किट में से निकालने के बाद ये काफ़ी मतलब अच्छा वर्क करता है, क्योंकि ये ओरिजिनल कंपनी का रहता है और इसमें कोई भी मतलब फॉल्टी होने का कोई चांस नहीं था। क्योंकि जो इसके रिले के अंदर जितने भी अंदर के जो मतलब स्विच रहते हैं वो प्योर कॉपर की यूज़ होते हैं इसमें। क्योंकि ये किट काफ़ी कॉस्टली आती है। आप नॉर्मल गाड़ी की भी लोगे तो ये आपको कम से कम 3000 रुपये की मिलती है। और अगर अच्छी गाड़ी की निकल गई सेकेंड हैंड में, तो आप वो तो फिर काफ़ी अच्छा हो गया फिर। इसलिए हम पहले इसको पेस्ट लगा लेंगे। और ये हमारा यूट्यूब चैनल है वैद्युत जायसवाल के नाम से, तो आप हमें सपोर्ट कीजिए, इस पर सब्सक्राइबर कीजिए और बेल आइकन को इसको दबा दीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो डालें वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। और हमारा एक ही उद्देश्य है कि जितने भी कार से रिलेटेड वीडियो है वो हम आपको सब हमारे यूट्यूब चैनल पे डाल के आपको हर एक वीडियो शेयर कर देंगे और काफ़ी अच्छे से आपको डिटेल में हर चीज़ क्लियर करके बताएंगे। अभी तो ये फ़िलहाल मेरा जहाँ तक दूसरा वीडियो रहेगा टेक्नीशियन का, अभी इसे मैं जो डालूँगा। ठीक है, फिर मैं कोशिश करूँगा कि काफ़ी अच्छे वीडियो आपके लिए बना सकूँ मैं और काफ़ी अच्छे वीडियो में डाल सकूँ। बस आप हमें सपोर्ट कीजिए और हम आपके लिए अच्छे वीडियो बनाने के लिए तैयार हैं। ये निकल नहीं रहा है। अभी 2 कॉइल की जो वायर सोल्डिंग है, ये दोनों वायर अपन कॉइल के लिए सोल्डिंग कर दी। इसमें से एक प्लस एक माइनस है और ये दोनों अपनी जाएंगी जो हॉर्न की जो मेन जो वायर आती है प्लस एंड माइनस, ये दोनों उसमें चले जाएंगी। और उसमें जो बीच वाली एक है और सामने पे जो 2 वायर है, वो 2 वायर अपने जो डायरेक्ट अपन फेस ला के जो फेस कर जो प्लस वाला जो डायरेक्ट देंगे हॉर्न को, तो वो उसमें काम आएंगी। सीधा बैटरी से इसमें बीच वाले में प्लस आ जाएगा और फिर सामने में दोनों प्लस निकलेंगी। उसको अपन कोई भी दोनों में एक हॉर्न में दे सकते हैं।